ये दोस्तों हम आज आपको ये बता दें कि 3 HP समरसिबल मोटर का पंप किस प्रकार जमाया जाता है। जो कि मोटर इस प्रकार की होती है और इसका पंप इस प्रकार का होता है। आइए आवाज हम आपको दिखाते हैं कि कितनी जगह छोड़नी है, कितनी नहीं छोड़नी है। और सबसे पहला काम है दोस्तों, ये तो फिक्स हो रहा है, देख लीजिए दोस्तों। और इसको तो ऐसे कैसे जमाना है, इसको खोलना नहीं है, अभी इस पे कार बनाया हुआ है, इस वजह से मैं खोल नहीं सकता इसको। और मैं आपको जमा के दिखा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों इस प्रकार से इसके आईपी लेनी है, जिसको अच्छे से साफ करना है यहाँ से। और मैं कर देता हूँ कुछ इस सहारे के पत्ते के मदद से। इस प्रकार से दोस्तों जिसमें बोल्ट आता है वो चीज लेनी है। अब हमारे को इसमें यहाँ से बोल्ट आता है और इसको ऐसे बिठा लेना है, थोड़ी सी सफाई करके। जो कि बिठाते समय ध्यान रखना चाहिए, ये छेद इससे कनेक्टिंग होना चाहिए। 4 छेद होते हैं, चारों इसी प्रकार से इस पे सेट होने चाहिए। और हम फिट कर देते हैं इसको, क्योंकि इसमें बोल्ट आएगा। हमने अच्छे से बिठा दी इसको और अब हम पंप सेटिंग करने जा रहे हैं। और दोस्तों ये शाफ्टिंग लेनी है, इसको हमने ऊपर से डालना है, फिक्स इस तरह डालना है। और जो कि ऊपर नीचे की चाल है वो हम अगले एम्पुलर में बताएंगे, क्योंकि इसमें तो दिखाई नहीं देगी। जितना उठाओगे ये उठ के बाहर आ जाएगा, अगर डालोगे तो डल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले वाले में दिखाते हैं हम आपको। इसके ऊपर कुछ ही सब बाउल लगा देना है, जो कि इसमें फिट बैठ जाता है। और यहाँ से हम चाल चेक कर सकते हैं इसकी, जो कि अगले वाले एम्पुलर में आपको पता चल जाएगा। अब एम्पुलर डाल देते हैं। एम्पुलर को पानी में अच्छे से धो लेना है, अगर कोई कचरा वचरा आ रहा हो तो। और इस तरह लगा देना है। अब ये पता हम आपको बता ही दें कि अगले वाले एम्पुलर में इसकी चाल आपको बता देंगे, जो कि देख लीजिए दोस्तों, नीचे से फिट बैठा हुआ है और ये चाल है इसकी, देख लीजिए दोस्तों। ये अंदर का जो एम्पुलर है जो वहीं रहना चाहिए। जैसे कि दोस्तों इसको हम बिठा दे के बाद में ये एम्पुलर है, एम्पुलर की ये नीचे की जो ये आपको ये दिखाई दे रही है कोर, ये कोर थोड़ी अंदर रहना चाहिए दोस्तों। इस प्रकार से इसमें यहाँ पे रहना चाहिए दोस्तों, इस प्रकार से, जो नीचे भी ना अड़ रहा हो। एम्पुलर नीचे भी नहीं अड़ रहा है और दोस्तों ऊपर भी नहीं अड़ रहा है। इस प्रकार से ये कितना भी उठ जाएगा तो ऊपर भी नहीं अड़ेगा। और दोस्तों जो वीडियो में हमने काफ़ी देखी यूट्यूब पे, सभी भी 4 mm की चाबी बनाते हैं। तो दोस्तों 4 mm की चाबी यहाँ पर डाल के चेक करते हैं। तो दोस्तों वह वैसे मोटर तो चल जाएगी जहाँ पर पानी की कमी होती है, जैसे कि 300 फुट की गहराई में चल पाती है, वहाँ पे वह नहीं चल पाएगी, क्योंकि वह ऊपर अड़ जाएगी और पानी का लोड नहीं उठा पाएगी। इस वजह से 4 mm की जगह नहीं होनी चाहिए। और वीडियो पे मैंने भी देखा था कि 2 mm की जगह भी बताता है, वह 2 mm की जगह सही है दोस्तों। उससे भी कम कर ले तो और सही रहता है दोस्तों। वैसे हम भी 2 mm की जगह छोड़ते हैं, 2 mm की जगह, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो अगला एम्पुलर डालते हैं दोस्तों, ये बहुत फ्री है दोस्तों। देख लीजिए दोस्तों। नहीं शायद मुँह तो जानू जो ताने जान माँ कर पाऊंगा, मुँह तो जानू जो माँ का मोला कर मैं न जानेगा ये बाउल उठा लगा देना है। नहीं दोस्तों, इसको बाउल बैठाने के बाद में एम्पुलर को बिठाना है। कुछ इस प्रकार से ये एम्पुलर सेट होता है, जो कि इसमें इस प्रकार से आता है दोस्तों। और इसके अंदर 2 चाबी भी आती है, जो हमने सामने होती है, जो इस साबट की राड में लगती है दोनों तरफ। तो इसको बिठा लेते हैं। उसको बिठा लिया, बिठाने के बाद में एक बार फिर से हम 2 mm की चाल दिखा देते हैं आपको। ये 2 mm की रहनी चाहिए दोस्तों, 2 mm से ज़्यादा रहेगी कि जैसे कि वीडियो में 4 mm की भी बताते हैं, वो गलत है दोस्तों।
ऐसे चल तो जाती है पर वो गहराई पे नहीं चल पाती। तो दोस्तों हम फटाफट से अब इसको जमा देते हैं क्योंकि वीडियो भी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इस वजह से। दोस्तों हमने ये गिन लीजिए 9 बाउल हो गए हैं, एम्पुलर और बाउल 9 हो गए हैं। देख लीजिए 1 2 3 4 5 6 7 8 हो गए हैं। 8 के बाद में दोस्तों हमें वह जो इसका बुश था वो बुश लगाना है। ये सिलीव लगानी है पहले, तो इस प्रकार से सिलीव आती है। कुछ इसके अंदर चाबी भी आती है, पहले वह लगानी है। वो लगा के देख लेते हैं दोस्तों, और वह लगा के इसमें ये चाबी बिठा लेनी है दोस्तों। जैसे कि ये चाबी आ गई तो चाबी में ये सिलीव फंसानी है। इसका कांचा जिधर होता है उधर से तो फंसानी पड़ती है दोस्तों। इस प्रकार से इसमें सेट कर देना है। ये देख लीजिए दोस्तों, बैठने के बाद में इसमें इस प्रकार का कुछ बुश आता है जो कि इसमें नीचे नहीं दिया गया, तो इसमें सेंटर बुश दे दिया बीच के अंदर, और एक ऊपर भी दे दिया है। तो दोस्तों इसको इस प्रकार से बिठा ले जो ये कि स्लीव में चल जाएगा। ये सॉरी दोस्तों, कुछ इस प्रकार से बिठा लेना है। बिठाने के बाद में फिर से एम्पुलर डालना है दोस्तों, जो कि एम्पुलर इस प्रकार का है वह डालना है। एम्पुलर डालना है, एम्पुलर डाल के यहाँ से आपको चाल देखनी है। देखिए चाल सही आ रही है। के बाद में जब मैंने एम्पुलर डाला तो इसमें कुछ चाल बता रही है दोस्तों, ये देख लीजिए, जो कि एम्पुलर नहीं उठ रहा और सापट हिल रही है। तो दोस्तों इसके अंदर कुछ इसको ऐसे निकाल देना है। बाहर निकालने के बाद में कुछ इस प्रकार का वाशर आता है, जो वाशर डाल लेना है, जो दुकानों पे आसानी से मिल जाएगा। तो मैंने इसमें 2 वाशर डाल दिया है। 2 वाशर डाल के एम्पुलर फिर डाल के चेक करेंगे दोस्तों। एम्पुलर डाल के चेक करेंगे क्या दिखाता है दोस्तों। उसमें दोस्तों कुछ मिस्टेक आ गई थी, जो कि बाउल के नीचे से नहीं थी, बाउल के ऊपर से नहीं, वो सॉरी दोस्तों, बुश के ऊपर नीचे से नहीं थी दोस्तों, बुश के लास्ट यहाँ से वो मिस्टेक थी, जहाँ से हमने एक सिम वाशर लगा दिया यहाँ से और दोबारा पंखे को सेट कर दिया दोस्तों। आपको इस वजह से नहीं दिखा पाए कि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इस वजह से आपको दिखा नहीं पाए। और फटाफट मैंने वापस जमा दिया है दोस्तों, इसको जमा के वापस दिखा दिया है। तो दोस्तों देख लीजिए, उसी प्रकार से फिर से बुशिंग लगा लेना है दोस्तों। हमने 8 एम्पुलर पूरे कर दिए हैं। पूरे करने के बाद में वापस बुशिंग पे आ चुकी है दोस्तों। हमने भी बुशिंग बिठा लिया है। बुशिंग बिठाने के बाद में बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं दोस्तों। 8 एम्पुलर पूरे हो गए, 1 2 3 4 5 6 7 8। हाँ, इसको बिठा लिए दोस्तों। उसको बिठाने के बाद में हमने 2 एम्पुलर और बिठा लिए, जो कि और दोस्तों वह जो ये चाल हम रखना चाहते थे वो चाल इसमें अभी है दोस्तों। देख लीजिए दोस्तों, वैसे के वैसे 2 mm की चाबी घुस जानी चाहिए, इससे ज़्यादा इसमें जगह नहीं देनी चाहिए दोस्तों, नहीं तो दिक्कत आती है पंप में। देख लीजिए दोस्तों, 2 mm की जगह है दोस्तों। और एम्पुलर को ज़्यादा इसका खांचा भी नहीं दिखना चाहिए उठाते समय दोस्तों। ये बाउल खांचे से बाहर नहीं आना चाहिए दोस्तों, आए तो हल्का फुल्का आना चाहिए दोस्तों, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए, नहीं तो दोस्तों फिर ऊपर अड़ने का दिक्कत होता है। और ऊपर अड़ने का दिक्कत भी होता है। और दूसरी बात दोस्तों, जो ये नेक रिंग आती है इसके अंदर, इस नेक रिंग से बाहर निकलते ही पानी बाहर चला जाता है। और जब तक नेक रिंग में रहेगा जब तक पानी अच्छे से उठाएगी और प्रेशर भी अच्छे से देगी दोस्तों। अभी तक दोस्तों हमारे आशाराम अजमेरा इलेक्ट्रिकल चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए दोस्तों। इससे ये होगा कि हमारे नए आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगी बेल आइकन को दबाने से।
बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों, और लाइक करना भी ना भूलें दोस्तों हमारी वीडियो को। इसमें कुछ दिक्कत नजर आ रही थी मेरे को, जिस वजह से इसने खोल दिया है वो बस। अभी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, अभी अच्छे से है दोस्तों। तो अच्छे से इसको बिठाना है, उसके बाद में फिर से बाउल लगा देना है, एम्पुलर लगाना है दोस्तों। सॉरी मेरे मुंह से गलत निकल गया। एम्पुलर निकलने के लगाने के बाद में फिर से बाउल लगाना है दोस्तों। बाउल लगाने के बाद में फिर से एम्पुलर को लगाना है दोस्तों। एम्पुलर अच्छे हैं दोस्तों, अगर एम्पुलर ख़राब हो जाते तो यहाँ से और यहाँ से घिसने लग जाते ज़्यादा, तो यहाँ से घिसते दोस्तों। ये एम्पुलर ये क्या है कि इस प्रकार बैठता है, इस सब में तो इस प्रकार रहता है, ये अपना इस प्रकार रहता है तो चलेगा। तो दोस्तों अंदर से घिसेगा, जैसे कि इसमें ये सेट हो गया दोस्तों। सेट होने के बाद में ये चलेगा तो यहाँ से घिसेगा दोस्तों, इसे दबा के चलेगा तो घिसेगा। अगर ये दोस्तों यहाँ पे रहेगा तो कहाँ से घिसेगा, इतना तो चाल तो हो ही गया दोस्तों। यहाँ पे रहना चाहिए दोस्तों, इतना दूर, जैसे कि स्कोर के पास में रहना चाहिए दोस्तों। फिर से हमने लगा लेते हैं इसमें एम्पुलर। कूलर लगाने के बाद में दोस्तों बिल्कुल फ्री घूम रहा है अपना पंप। उसके बाद में बाउल लगा देना है, बाउल लगाने के बाद में फिर से एम्पुलर डाल देना है, और इसमें चाल भी देख लेना है दोस्तों, कहीं ज़्यादा कम तो नहीं हुई दोस्तों। सही है दोस्तों, चाल बिल्कुल सही चाल आई थी दोस्तों। फिर से बाउल लगा देना है हमारे को, ऐसे कैसे पूरा सेट करना है, फिर एम्पुलर डाल देना है। वैसे इसमें सिम की जगह वगैरह कुछ नहीं बता रहा है दोस्तों। अगर सिम की जगह बताता तो हम सिम वाशर भी का भी यूज करते दोस्तों, पर इसमें कंपनी से भी नहीं आई थी और मांग भी नहीं रहा है दोस्तों सिम वाशर मांगता तो हमने डालने पड़ते दोस्तों। ये एम्पुलर फिक्स है दोस्तों इस सापट पर। तो इसमें पहले कंपनी से 2 वाशर नहीं आए थे, पर अब हमारे क्या है कि चाल मांगी तो हमें डालना पड़ा दोस्तों। तो ये एम्पुलर लगा दिया हमने। एम्पुलर लगाने के बाद में एक बार फिर से चाल देख लेते हैं, बिल्कुल सही चाल आ रही है। तो दोस्तों ये आपको ये चेका दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये चेका इस थरच की मदद से बंद कर देंगे दोस्तों। ये थरच नीचे दबा देगी उस चेके को। उसके बाद में हमें बाउल डाल देना है, बाउल डाल के कर देना है फिटिंग। जैसे कि ऊपर का बाउल ऐसे खुला कर देना है जिससे पानी थोड़ा ज़्यादा आता है। और इसके अंदर दोस्तों ये छोटी सीली हुई, इससे पहले ये थरच आती है दोस्तों, इसको थरच बोलते हैं। जो कि थरच इस प्रकार से इसको लगानी होती है, इससे एम्पुलर ज़्यादा उठते नहीं है और यहाँ से भी नीचे दबा देती है। और दोस्तों इसकी चाबी अभी मैंने बनानी पड़ेगी दोस्तों, वो गुम गई इसकी चाबी। तो इसको लगा देना है दोस्तों। लगाने के बाद में इस प्रकार से 2 स्क्रू कस देना है। स्क्रू कसने के बाद में दोस्तों ये जो बुशिंग है वह उस पंप का जो कवर था उसमें चलेंगे दोस्तों। 18 बाउल लगे हुए हैं और 18 एम्पुलर लगे हुए हैं। सॉरी दोस्तों 17 लगे हुए हैं एम्पुलर और बाउल, और एक बुशिंग दोस्तों बीच में बुशिंग आ गया। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें दोस्तों। सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें दोस्तों, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए दोस्तों। वीडियो लंबी हो जाएगी आज की इतनी ही दोस्तों। अगले वीडियो में आपको अगली डिस्क्रिप्शन में आपकी नई वीडियो मिलेगी।